अरे दोस्तों, आज खेसारी लाल जी की बेटी खो गई है और उन्होंने मुझे ही उसे ढूंढने के लिए कहा है। अगर मुझे खेसारी लाल जी की बेटी मिल जाती है तो वे मुझे 5 करोड़ रुपए देंगे। तो चलिए, सबसे पहले मैं इस गाय को तोड़कर देखता हूं। हो सकता है कि इसमें ही खेसारी लाल जी की बेटी हो। अरे दोस्तों, इसमें तो मुझे कुछ भी नहीं मिला। चलो कोई बात नहीं, अब मैं इस सुअर को तोड़कर देखता हूं। हो सकता है कि इसमें ही उनकी बेटी हो। अरे दोस्तों, इसमें भी मुझे कुछ नहीं मिला। अब तो सिर्फ ये आखिरी अंडे ही बचे हैं। चलो इसे भी तोड़कर देख ही लेते हैं। अरे दोस्तों, इसमें मुझे खेसारी लाल जी की बेटी मिली या नहीं? लेकिन उसको देखने से पहले रुक जा बेटा, मैं तुझे मैजिक करना सिखाती हूँ। सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद शेयर वाली बटन पर क्लिक करना है और वॉटस ऐप पर दबाकर रखना है। कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो बेटा खुद ही करके देख लो। अरे दोस्तों, इसमें तो सच में खेसारी लाल जी की बेटी मिल गई। अब तो मुझे 5 करोड़ रुपए देने ही पड़ेंगे।